أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطاشا فَأَنَقَّأَبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَا ذِكْرَى لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ أَوْ أَلْقَى السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا أَمَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ أَوْ أَدْبَارَ السُّجُودِ وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِي الْمُنَادِ مِنْ مَكَانٍ قَرِيبٍ يوم يسمعون صيحة بالحق ذلك اليوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراء ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدِ. پچھلے بھی سنڈے آپ کی خدمت میں سورہ قاف، یہ قرآن مجید کا 50 نمبر کا سورہ، اور اسی کی تلاوت ہوئی تھی جس میں سب 45 آیتیں ہیں چھوٹی چھوٹی. اس میں ایک بات بہت ہی قابل غور تھی کہ کچھ لوگ ہوں گے جو جہنم میں لے جائے جائیں گے، اور جب ان کو وہ دروغے جہنم کھینچ کے لے جا رہے ہوں گے انہیں روکا جائے گا، کیا بات ہے. تو انسان یہ سوچتا ہے اس نے چوری کی ہوگی، اس نے قتل کیا ہوگا، اس نے کسی کا مال لوٹا ہوگا. کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں معمولی کہ کبھی کبھی ہم اسے گناہ بھی نہیں سمجھ پاتے. وہ آپ کی خدمت میں گنائے تھے بات کو مرتبط کرنے کے لیے. نمبر ایک، وہ نعمت خدا کا شکر نہ ادا کرنے والے ہوں گے. اللہ نے نعمت تو دی ہے، صحت دی، ہاتھ پیر دیے، آنکھیں دیں، کھانے پینے کی چیزیں دیں، شکر الہی نہیں کر رہا، اس لیے اسے لے جا رہا. دوسرے، حق سے عناد رکھنے والے، جانتے ہیں یہ چیز حق ہے، فیکٹ ہے، تسلیم کر لینا چاہیے، لیکن چونکہ سامنے والا ہماری خوشامد نہیں کر رہا ہے لہذا ہمیں نہیں ماننا ہے. حق ہے، سامنے والے کی بات جو وہ ہم سے کمپلین کر رہا ہے وہ حق ہے، لیکن ہماری اکڑ کیا ہے، سیدھی سیدھی کہہ رہا ہے، ہم کو نہیں تسلیم کرنا. ایسے بھی افراد کیا ہوں گے، جہنم میں چلے جائیں گے. نیکیوں سے روکنے والے بہت سے ایسے ہوتے ہیں، قرآن نے بہت سی جگہ پہ، سورہ فجر میں آپ دیکھیں فلسفہ رزق میں بیان کیا کہ نہ یہ غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں نہ دوسروں کو کھلانے پر آمادہ کرتے ہیں. یعنی اگر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کام ہم نہ کر سکیں لیکن وہ دینی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے صحیح ہے، تو کم سے کم ہمیں اسے دونوں کو، دوسرے کو مہنیز کرنا چاہیے، آمادہ کرنا چاہیے. یہ روکتے ہیں. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں، آپ دیکھیے بہت سارے ذاکری آتے ہیں، کسی کو فضائل پسند ہے وہ فضائل پڑھتے ہیں، کسی کو بہت زیادہ مصائب سے انسیت ہے وہ زیادہ پڑھتا ہے، کسی کو نہیں پیغام الہی تبلیغ دین کرنا ہے
वो उस पर फोकस करता, दिन भर वही सोचता, वही रवायतें ढूंढता, वो बयान करता। तो कुछ ऐसे होते हैं जो हक से रोकते हैं, अरे इसकी क्या जरूरत, इसकी क्या जरूरत, इसकी। अरे भाई जो तुझे जरूरत है दीन व मजहब के एतबार से तू कर रहा है तो कर, लेकिन अगर कोई दूसरा उसका जहन किसी दूसरी नेकी की तरफ लगा हुआ है तो उससे रोकने का क्या मतलब। काम वो भी अच्छा कर रहा है, वो भी अच्छा कर रहा है। एक है मसलन, उसका इरादा यह है कि कुछ समाजों माशरे में दबे कुचले लोग हैं, ये कह रहा है किसी सूरत से तिजारत करवा दूं, तो ये अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा, अच्छी बात है। एक क्या है, ऐसे को तलाश कर रहा है कि जो कुछ कर ही नहीं सकता, फर्ज करिए जईफ है, फर्ज करिए बेवा है, फर्ज करिए 7 साल का बच्चा है, यतीम है, अब इसको कौन सा कारोबार आज आप कराएंगे, 70 साल के बुढ़े को कौन सा काम कराएंगे जो खुद चल नहीं सकता। तो सबकी ज़हनियत अलग है, नेकी सब है, लेकिन ये तू ये ना कर, ये गलत। कुछ लोग ऐसे होंगे जो नेकियों को रोक रहे होंगे, नंबर 4, ये भी जहन्नम में जाएंगे। चौथा तबका कौन होगा, जो लोगों के हुकूक पर तजावुज करने वाले। एक का हक है, मसलन 4 भाई हैं, 1 बहन है, तो अब आप देखिए चारों का जो बाप का और मां का प्रॉपर्टी है वो चारों भाई की बराबर है, बहन का भी आधा है, यानी अगर 4 भाई और 1 बहन है तो अब इसके तकसीम करने, क्या चूंकि बहन का 1 हीरा है भाई का 2 रहा है, अभी कैसे करें, तो इसको 9 से डिवाइड करेंगे, क्यों कि ये 4 दुनाई 8 हो जाएगा और बहन का 1, तो 9 से जब तकसीम करेंगे तो 1 हिस्सा इसका आ जाएगा और जो बाकी बचता है वो डबल करके, फर्ज करिए 2 भाई हैं, 1 बहन है, तो 1 बहन है, बहन का 1 हीरा है, भाई का 2 रहा है, तो ये 2 दुनी 4 हुए, ये 5 हुआ। अब लाख को 5,000 से तकसीम करेंगे, 20,000 आया बहन का और 40 दुना 80 इसका डबल हो जाएगा, तो उसको पहले डबल करना पड़ता। तो जो लोग हुकूक पर तजावुज करते नहीं मांग रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये वालिदैन पर वाजिब है, जो हमारे यहां वसीयत वाजिब है, ये सारी चीजें वाजिब हैं, उसी में ये भी वाजिब है कि हम जो भी हमारे हैं उनके हक को दे के जाएं। फर्ज करिए बेटी है, बहन है, उसका हिस्सा है, बाप ने नहीं दिया है तो भाई को देना है, और अगर भाई ने नहीं दिया, बाप दे के गया है तो क्या कहना, सुभान अल्लाह। लेकिन देख बेटा ये मेरा है, मैं ये तुझे दे रहा हूं, अब उसे इख्तियार है वो ले या ना ले, आप उससे छूट जाएंगे। लेकिन अगर दूसरे के हुकूक पर तजावुज करता है तो ऐसे लोगों को भी ले जाएगा। ऐसे ही कुछ जन्नत में जाने वाले अफराद हैं जिनके करीब जन्नत खुद होगी। आप लोग बताएं मस्जिद में चल के आए कि मस्जिद आपके घर के पास गई। हम लोग करीब आए हैं ना मस्जिद के चल चल के, लेकिन कुछ आमाल ऐसे होंगे जिनकी बुनियाद पर जन्नत उसके करीब होगी। उसमें खुदा की तरफ रुजू करने वाले, कोई भी मामला हो हम बहुत आसानी से उसे हल कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी मैं यतवक्कल अल्लाह फहुवा हस्बुह, जिसने अल्लाह की जात पे तवक्कुल किया अल्लाह उसके लिए काफी हो जाएगा। हक कहने की सलाहियत रखिए, हक मानने की सलाहियत रखिए, चाहे अपना हक यानी अपना जाहिरी नुकसान ही क्यों ना हो जाए। अब यह है भाइयों में, घर में, खानदान में कुछ 19-20 हुआ, अब वही वक्त का तकाजा, जिसका पल्ला भारी उसी के साथ हम भी नहीं। हक इसलिए कि अगर हम हक कहने के बजाय जो है उसको वो करेंगे तो हम जालिम ठहराए जाएंगे।
तो जो अल्लाह की तरफ हर चीज में रुजू करता है उसके करीब जन्नत होगी। दूसरा कौन होगा? अपने नफ्स की हिफाजत करने वाला। नफ्स तो कह रहा है ये कर लिया जाए, दीन नहीं कह रहा, इसलिए कि हमारे पास नफ्स अम्मारा भी है और लवामा भी है। अच्छाई की तरफ भी दावत देने वाला है और बुराई की तरफ भी। लेकिन अगर हम अपने नफ्स की हिफाजत करने वाले हैं तो अब ये रवायतों के जुमले हैं कि परवरदिगार ऐसे सिफात के मालिक के जन्नत को करीब कर दे, जन्नत उसके करीब हो जाएगी। तीसरे, बगैर देखे खौफ खुदा रखने वाले हों, अजाब नहीं देखा। बहुत सी उम्मतें जो नबियों के जमाने में थी, अजाब आया वो देखा, आपने देखा नहीं सुना। अब सुना कि इस गुनाह की ये सजा है, लेकिन आपके दिल के अंदर खौफ इलाही है और उस खौफ इलाही की बुनियाद पे आप उस अमल से दूर रहे, जन्नत आपके करीब हो जाएगी। एक जुमला नहजुल बलागा का, मौलाए कायनात कहते हैं इज्तिनाबु सय्यात औला बल इक्तसाबुल हसनात, नेकियों को हासिल करने से भी ज्यादा जरूरी बुराइयों से दूर रहे। इज्तिनाबु सय्यात औला, बुराइयों से दूर रहना औला है, बेहतर है, बल इक्तसाबुल हसनात, नेकियों को हासिल करने से। अब आप देखें, एक शख्स था, मिसाल इस रवायत की, कहते हैं कि एक शख्स था मिस्र का, बहुत कहर साली आ गई। अब देखिए आज का जमाना नहीं था, आज के जमाने में फैक्ट्री है सारी चीजें, उस जमाने में क्या था, खेती बाड़ी यही सब, जानवर मवेशी यही तिजारत थी, यही जरिए माश था। सूखा पड़ गया, अब सूखा पड़ा तो अच्छे अच्छे की हुकूमत की चोली दामन हिल जाते थे कि कैसे हुकूमत चलेगी, कैसे लोगों तक खाना और पानी के असबाब फराहम होंगे। महंगा तो होगा, लेकिन महंगा होने के बाद भी तो मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, मिलने ही के असबाब, इसलिए कि जानवर ही सब मर जाएंगे। आज पानी के इतने असबाब हैं जमीन से, कैसे कैसे दुनिया ने तरक्की की, पानी उस जमाने में सिवाय तालाब के इसके क्या था, कोई जरिया ही नहीं था। बढ़ती गई बढ़ती गई। अब रवायत में मिलता है कि एक बेवा औरत जिसके दो तीन बच्चे थे, एक बहुत बड़ा तुज्जार था उसके पास आई। वो आने के बाद उसने कहा कि हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम यतीम हैं, बेवा हैं, बच्चे यतीम हैं, इनके लिए कुछ कर दो। उसने शरई एतबार से नाजायज मुतालबात की, औरत चली गई। कुछ दिन के बाद आई कि देखिए बहुत हालात खराब हो गए हैं, कहीं पे मजदूरी भी नहीं मिलती। भाई जब हालात खराब होते हैं तो कुछ ना कुछ जो आदमी से भी काम कराते हैं वो भी खुद करने लगते हैं, क्या करें, ये अपने ही घर में मजदूरी सही लेकिन करना तो पड़ेगी। लेकिन वो उसके जहन में जो फतूर और जो गुनाह सवाल था उसी का मुतालबा करता रहा, फिर वो चली गई। तीसरी मरतबा आई और आने के बाद उसने कहा जो तू कहता है मैं तैयार हूं, एक शर्त, किसी ऐसे मकाम पर चल जहां पर मुझे और तुझे कोई देखने वाला ना हो। कहा इसमें क्या मुश्किल बात है, मेरे इतने सारे मकान हैं, सब बंद पड़े हैं, ये वो, चलो फला जगह गए। जब वो उस मकान में दाखिल हुई और ये साहब उसके करीब आने लगे, वो चीखने लगी चिल्लाने लगी। कहा तूने वादा किया था कि ऐसे मकाम पे ले आएंगे जहां कोई देखने वाला ना हो। कहा तेरा दिमाग खराब है, यहां पे कौन है, कोई दिख रहा है? कहा हां, दो तेरे करामन कातबीन, दो मेरे करामन कातबीन, जिसको अल्लाह ने मुकर्रर कर रखा है। तीसरे, इन्नल्लाहा यरा, यकीनन अल्लाह सब कुछ देख रहा है, हमारी अच्छाइयों को भी हमारी बुराइयों को, सब कुछ देख रहा है। इसीलिए अमले खालिस की बहुत ज्यादा कीमत है, समझे,
जो बहुत ज्यादा हम हंगामा करके दिखावा करके नेकी करते हैं, ऐसा नहीं कि नेकी का कोई अज्र नहीं, सवाब कम होता चला जाता है, और कभी जब रियाकारी हद से ज्यादा हो जाती है तो जाये हो जाते हैं। अब इसने ये नहीं सोचा कि आज गुनाह कर लें कल तौबा कर लेंगे या कल से नहीं करेंगे, आज तो सारे असबाब फराहम है, गुनाह कर लें तौबा कर लेंगे अल्लाह गफूर रहीम, नहीं। जैसे ही उसने ये बात कही उसके दिल पे लगी और उसने उसकी हाजत को पूरा कर दिया और अमले कबी से दूर रहा। उसने एक जुमला कहा, उसने एक जुमला कहा कि परवरदिगार जिस तरीके से इसने अपनी शहवत की आग को बुझा दिया है उसी तरीके से जहन्नम की आग को बुझा दे। अब रावी कहता है कि मैं बाजारे मिस्र से गुजर रहा था, क्या देखा, ये लोहार भट्टी में लोहे को डालता है, जब आग सुर्ख हो जाती लोहा, ये बगैर किसी औजार के उस लोहे को पकड़ लेता है, उसका शागिर्द इस पर हथौड़ा लगाता, जिसको बड़ा ताज्जुब हुआ, इसने कहा ये क्या माजरा है। फिर इसने इस वाकये को बताया, कहा कि देखो ये उसकी दुआ का नतीजा है, मुझे यकीन है कि जिस परवरदिगार ने उसकी दुआ की बदौलत इस दुनिया में मेरे ऊपर जहन्नम की आग को हराम करा दे दिया, दुनिया की आग को हराम करा, यकीनन उसी की बदौलत मेरी आखिरत में भी जहन्नम की आग को हराम कर दे। हमारे अंदर, दिल के अंदर दर्द होना चाहिए, यही चीज है कि दिल के अंदर खौफ इलाही हो समाज से, माशरे से, हुकूमत से, इख्तदार से। आप डर गए, ठीक है, वक्त है, तकाजा है, मसलहत है, आपने सर झुका लिया, कुछ कर लिया, दो चार दिन आप आराम से गुजार सकते हैं। लेकिन हकीकत में अगर डरने वाली जात है तो वह धूला शरीक की जात। उसके बाद उनका दिल हमेशा खुदा की तरफ मुतवज्जे रहता है। ये पांच अफराद ऐसे हैं जिनकी तरफ जन्नत खुदा है। फिर कहते हैं इनमें से पहले हमने कितनी ही कौमों को हलाक कर डाला जो इनसे कहीं ज्यादा ताकतवर थी, यानी अल्लाह के सामने किसी की ताकत कुछ नहीं है, ये तो मसलहते इलाही है कि अल्लाह हमारे और आपके किरदार को देखना चाहता है। जब जनाबे इब्राहिम को डाला था आग में, उसकी चोंच में कितना पानी आ सकता है, लेकिन उसने डाला, मालूम था उसे आग नहीं बुझने वाली, लेकिन उसको उस लिस्ट में अपना नाम दर्ज कराना था कि हमने इब्राहिम की मदद की, यकीन था हमारी इस मदद से इसका कुछ नहीं होगा, इतने से पानी से इतनी बड़ी आग में कुछ नहीं होगा, अल्लाह ने लिखा। ऐसे ही आप अगर ये जानते हैं कि हम जिसकी मदद कर रहे हैं हमारी इस मदद से कुछ नहीं होगा, लेकिन आप मजलूम का साथ देने वालों में आपका नाम होगा, जालिम की लिस्ट में भी। बहुत से ऐसे अजबाब के सामने वाले का कुछ नहीं हो सकता है, लेकिन आप इस लिस्ट में तो गए। बहुत सारी जगह हैं, इख्तदार है, हुकूमत है, इलेक्शन है, सारी चीजें हैं, हम अपना कैंडिडेट जीतेगा ही नहीं, जीतेगा तो नहीं 100% यकीन है, लेकिन नाम हमारा कहां लिखा जाएगा, जालिम के सपोर्टर में लिखा जाएगा कि मजलूम की हिमायत में लिखा जाएगा। जैसे उसे मिलेगा, बीबी शतीता को मिलेगा, खलील खुदा की मदद करने में परिंदे को, वैसे ही हम सबको मिलेगा, बैठे रहने से कुछ नहीं मिलेगा। हम मजलूम की जिस जाविये से भी कर सकते हैं करें, ताकि हम जालिमों की फहरिस्त से बच जाएं। इस वाकये में नसीहत का सामान मौजूद है इस इंसान के लिए जिसके पास दिल हो या जो हुजूर कल्ब के साथ बात सुनता हो। हमने आसमान और जमीन और इनके दरमियान की मखलूक को 6 दिन में पैदा किया, फी सित्तता अय्याम, अक्सर जगहों पे इसका जिक्र कुरान ने किया है।
कि हमने 6 दिन में इस कायनात को खल्क किया, वैसे ही यहां पे भी जिक्र कर रहा है कि हमने आसमान और जमीन और उनके दरमियान की मखलूक को 6 दिन में पैदा किया और हमें इस सिलसिले में कोई थकन छू भी नहीं सकती। अब आदमी सोचे इतना बड़ा काम, जमीन आसमान समंदर पहाड़ फाइल, तो अल्लाह ने वो भी कह दिया कि हमें कोई थकन छू भी नहीं सकी, लिहाजा आप इनकी बातों पर सब्र करें और तुलुए आफ्ताब से पहले और गुरूबे आफ्ताब से पहले अपने रब की तस्बीह किया करें। यहां एक कैद लगाई, तुलुए आफ्ताब से पहले, सूरज निकलने से पहले नमाज सुबह है और कुछ दुआएं, इसीलिए इस वक्त जगना जो है बहुत ज्यादा सवाब बताया कि इस दौरान नहीं सोना चाहिए, रिस्क के असबाब फराहम होते हैं, और गुरूब आफ्ताब से पहले अपने रब की तस्बीह किया करें, यह भी टाइम पहले। अब यहां पे क्या कहते हैं, इन्होंने साहिब तफसीर ने कुछ लिखा है, देखते हैं। बाज हजरात का कहना है ये औकात नमाज की तरफ एक इशारा है, तुलुए सुबह से पहले नमाज पढ़ी जाए और गुरूब से पहले नमाज असर, फिर रात के अवकात में मगरिब और ऐशा अदा की जाए, नमाजों के बाद नवाफिल अदा की जाए, ये सब तस्बीह परवरदिगार के बेहतरीन मसादीक हैं, जहां नफली तस्बीह भी होती है और उसी के साथ अमल तस्बीह भी होती है। लेकिन इस तफसील में नमाज जुहर का कोई जिक्र नहीं है, जो वाजिबात में सबसे पहली नमाज है और उसे सलाते उस्ता से ताबीर किया गया। हो सकता है कबल गुरूब में जुहर और असर दोनों शामिल, ऐसा भी एक शुबहा पैदा होता है, लेकिन इस तरह तो दोनों नमाजों के एक साथ अदा करने का हुक्म जाहिर हो जाएगा। अगर दोनों मान ली जाए तो यह भी मानना पड़ेगा कि दोनों नमाज को साथ में पढ़ा जाए, जिस तरह मगरिब और इशा का जिक्र भी एक ही लफ्ज में किया गया है और अलग अलग औकात का कोई इशारा नहीं किया गया। हकीकत अमर यही है, आप देखें अक्सर लोग कहते हैं, लेकिन कुरान की आयत में जो जुमला आया है इन्नत वहां पे लेदुकी शम्स इला गसकिल लैल व किरानिल फज इन्ना किरानिल फज काना मशूदा, नमाज को कायम करो सूरज के ढलने के वक्त, इला गसकिल लैल और रात के दाखिल होने पर, वहां जुहर असर मुराद है दोनों नमाजों का, क्योंकि जवाल के बाद उसके बाद फौरन कुरान में जुमला आता इला गसकिल लैल रात के दाखिल होने पर, तो यहां मगरिब इशा हो गई। अलग अलग नहीं कहा, वहां जवाल कहा यहां गसकिल लैल कहा व किरानिल फज, और जब फज्र जाहिर हो जाए सुबह सादिक जिसे कहते हैं, जो तकरीबन लमसम सूरज निकलने से 1.25 घंटे पहले है, कि एक ऐसी कैफियत तारी होती है कि जो आसमान पर बिल्कुल अंधेरा रहता है वो हल्का सा उजाले में तब्दील हो जाता है, उसे कहते हैं करान फज्र का जाहिर होना, फज्र का निकलना। इन्ना करानिल फज्र काना मशूदा, और जो भी नमाज फज्र पढ़ता है उसमें दिन और रात दोनों के फरिश्ते गवाही देते हैं। तो यहां पे भी कुरान ने दो ही वक्त कहा। फिर कहते हैं और हकीकत अमर यही है कि कुरान मजीद में नमाजों के अलग अलग अदा करने का कोई तस्करा नहीं, यह आयत में तीन ही वक्त बताया। ये हाशिए में कहते हैं कि कहीं भी कुरान में अलग अलग तस्करा नहीं है, खुदा जाने इस आदत पर मुसलमानों का इसरार क्यों है, क्यों ऐसा है कि नहीं पांच ही वक्त पढ़ना, जबकि सीरत पैगंबर में दोनों चीज साबित है, अलग अलग भी रसूलल्लाह ने पढ़ी है और मिला के भी पढ़ी दोनों चीज, लेकिन कुरान में कहीं पांचों वक्त का जिक्र नहीं। इस आदत का इजहार क्यों है और वो इसे जवाज ही को की हद तक क्यों नहीं रहने देते कि भाई अख्तियार है, चाहे मिला के पढ़ लो चाहे तो, आम हालात में भी पैगंबर इस्लाम ने पढ़ा और इस्तिरारी हालत में भी,
कि कभी बारिश हो गई, कुछ हो गया, तो उस टाइम भी और आम हालात में भी रवायत में वह हदीस मौजूद हैं। अभी सऊदी वगैरह में आप देखें, जब किसी दिन मगरिब में, जोहर में, किसी में मौसम खराब हो गया, कुछ हुआ, जोहर असर उस दिन, कहते हैं इस्तरारी हालत में पढ़ना चाहिए। लेकिन चूंकि एक फिरका ये अमल कर रहा है कि अलग पढ़ना चाहिए, लिहाजा हमें नहीं, ताकि हमारी शनाख्त बनी रहे कि हम ऐसे। तो कुछ चीजें जो है लोगों ने अपनी पहचान बना ली, समझ रहे हैं, उसका कोई वो नहीं है। जिसके बाद हर मुसलमान को इख्तियार है, चाहे अलग अलग पढ़े या मिला के पढ़े। ये आप देखें, अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी साहब अल्लाह मकामा का तर्जुमा व हाशिया जो मैंने आपकी खिदमत में बयान किया, वो आयत जो मैंने नमाज के सिलसिले में पढ़ी वो इसमें नहीं है, दूसरी जगह पे है। चूंकि मुझे याद थी इसलिए मैंने वो आपकी खिदमत में अर्ज किया। दो तीन आयतें इस सूरे की बची हैं, कहते हैं और रात के एक हिस्से में भी इसकी तस्बीह करें और सजदों के बाद भी इसकी तस्बीह किया करें, और इस दिन को गौर से सुनो जिस दिन कुदरत का मुनादी इसराफील करीब ही की जगह से आवाज देगा, जिस दिन सदाए आसमान को सब बखूबी सुन लेंगे, वही दिन कब्रों से निकलने का दिन है, बेशक हम ही मौत व हयात देने वाले और हमारी ही तरफ सबकी बाजगश्त। इसी दिन जमीन उन लोगों के तरफ शक हो जाएगी और तेजी से निकल खड़े होंगे, ये हश्र हमारे लिए बहुत आसान है, हमें खूब मालूम है कि ये लोग क्या कह रहे हैं, और आप इन पर जबर करने वाले नहीं हैं। आप कुरान के जरिए उन लोगों को नसीहत करते रहें जो अजाब से डरने वाले हैं। यानी ये हुक्म पहले से, और आप देखिए साहिबान ईमान के लिए अल्लाह ने बार बार ये जुमला कहा, याद दहानी कराते रहो, याद दहानी कराते रहो, कोई कितना ना हो। बहुत से आप लोगों ने जब स्कूल जाते रहे होंगे बचपन में कितनी किताबें पढ़ी थी, 5 तक 7 तक 10 तक जो भी, आज उन किताबों के नाम नहीं याद। आज पूछा जाए कि पहली में कौन सी पढ़ी थी, दूसरी में कौन सी पढ़ी थी, तो अगर आपने मान लीजिए वहां से लेके वहां तक 80-90 किताब पढ़ी होगी तो शायद 10-12-15 मुश्किल से याद। क्यों? उसकी जरूरत नहीं पड़ी, ना हमने ट्यूशन पढ़ाया, ना हम स्कूल में पढ़ाने गए, ना उसका, क्योंकि दूसरी चीजों की जरूरत पड़ती गई, वो देखते रहे, वो याद रहे। तो कहने का मकसद ये है कि जब हमें इसीलिए मोमिनीन को कहा कि दीन की बातों की याद दहानी कराते रहें, इसलिए कि इंसान जल्द से जल्द भूल जाता है, जब भूल जाता है तो याद दहानी जो है उसके लिए नेमत बन जाती है और उस पर अमल पैरा हो जाता है। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए अल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, परवरदिगार जन्नतुल बकी जन्नतुल मुअल्ला के बनने के असबाब फराहम फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके ऐवान अंसार में शुमार फरमा। एक मरतबा सूरह हम्द और 3 मरतबा सूरह तौहीद की तिलावत फरमा कर अपने अपने मरहूमीन की और जो भी मोमिन मोमनात इस दुनिया से गुजर गए हैं उनकी अरवाह को बख्श दे।